एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार कालबैशाखी प्रभाव में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा संभावना 11 जिला को येलो वार्निंग जारी कला आंचलिक पाणीपाग विभाग। तेबे आग को केउं अंचल को केते प्रतिशत वर्षा हेब, केउं अंचल को यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ताहा नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पय वीडियो देखुथांती ताले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य रे बदलिछि पाणीपाग, तातिरु मिलिछि आश्वस्ति। तेबे कालबैशाखी प्रभाव में राज्य में तातिरु मिलिछि त्राही। स्वाभाविक तापमात्रा 5 ରୁ 7 डिग्री कम रही, फल अधिकांश स्थान में तापमात्रा 30 डिग्री तले रोकथिबा रेकर्ड करा जायछि। आज राज्यर विभिन्न जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा अलर्ट देछि पाणीपाग विभाग। उपकूल और अभ्यंतरण ओडिशार किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षार संभावना रही। एथिपाई पाणीपाग विभाग आसंता 2 दिन येलो वार्निंग जारी करिछि। तेबे आहुरी 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत राज्य में एभली पाग रहिबा नै पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। आज 11 जिला को पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी होइछि। तेबे पुरी, खोर्धा, नयागढ़, सोनपुर, बौद्ध, नुआपड़ा, बलांगीर, कलाहांडी, कंधमाल, नवरंगपुर और रायगड़ा को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। तेबे गतकाली संध्यारे ट्विन सिटी समेत उत्तर और अभ्यंतरण ओडिशा रे वर्षा हेबा फल प्राय 7 दिन धरी खरारे आउटु पाउटु हेउथिबा लोकंकु तातिरु मिलिछि त्राही। तेबे आहुरी 2 दिन राज्यर किछि स्थान में स्वल्प मध्यम धरणर वर्षा होई पारे। बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा और हालुका पवन बहिबा नै सूचना दैछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। से 11 तारिखर तापमात्रा पुणी 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़िबो बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारू देखुछन्ती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणातु। जय जगन्नाथ।